हेलो दोस्तों। तो हमारे पास है एम्पोक्सिन 500 कैप्सूल। यह एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक का काम होता है जितने बैक्टीरियल इन्फेक्शन या बैक्टीरिया से हमें कोई भी बीमारी हो रही है उसको ठीक करता है। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। यह टोरेंट फार्मा कंपनी की है। तो हम इसके साथ कॉम्बिनेशन में देंगे चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट। यह सिप्ला कंपनी की है। यह कफ और कोल्ड दोनों में काम करती है, दोनों को ठीक करता है। और लास्ट में हम एंड में इसके साथ लगाएंगे लिवोसेट या सिट्राजिन टैबलेट। ये दोनों एंटी एलर्जी टैबलेट है। ये दूसरी मेडिसिन जो है ना, उनकी रिएक्शन को रोकता है। तो जो इन तीनों का कॉम्बिनेशन है बहुत ही अच्छा है। अगर हम इन तीनों को कॉम्बिनेशन दें कफ और कोल्ड मतलब और फीवर में भी ये दोनों काम करेंगी। तो इनका जो तीनों का कॉम्बिनेशन है बहुत अच्छा है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय बजरंगबली। तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें वीडियो।